Welcome everyone. I, Dr. Anjali Saxena, welcome you all. Dear learners, today we will discuss Raman spectroscopy and microwave spectroscopy and multiple choice question related to this. Before this lecture, we have discussed UV spectroscopy and IR spectroscopy and their multiple choice questions. These spectroscopy lectures are also available in brief lectures. You can go via playlist to the spectroscopy topic. Raman spectroscopy. In Raman spectroscopy, all the study is done by the scattering of radiation. There was a scientist, C.V. Raman, who have observed Raman scattering, or we can say Raman shift, by which we study a compound with the help of a scattering of light in the Raman spectroscopy. Now, point is that what is Raman scattering and Raman shift? So, Nobel scientist C.V. Raman ji ne ek scattering observe ki, he found ki jab koi radiation, jo ki far visible region या near infrared region का है and that interact to our substance, then scattering is observed. Scattering means जो scattered light है उसकी frequency incident frequency के या तो बराबर है या incident frequency और transmitted frequency में कुछ difference है. Difference means या तो transmitted frequency ज़्यादा है या फिर कम है. तो ये जो ज्यादा और कम फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन ऑब्जर्व किया गया दैट इज नोन एज रमन स्कैटरिंग. इफ वी रिप्रेजेंट द इंसिडेंट रेडिएशन फ्रीक्वेंसी बाय न्यू नॉट एंड द स्कैटर्ड रेडिएशन फ्रीक्वेंसी बाय न्यू एस, तो हम स्क्रीन पर ऑब्जर्व कर सकते हैं व्हेन द फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रांसमिटेड रेडिएशन एंड इंसिडेंट रेडिएशन इज इक्वल, देन वी विल ऑब्जर्व रेले लाइन. इफ देयर इज डिफरेंस देन वी विल गेट स्टोक्स लाइन और एंटी स्टोक्स लाइन. If transmitted radiation's frequency is less than the incident radiation's frequency, then we will observe Stokes line, while the transmitted radiation's frequency is more than the incident radiation's frequency, then we will observe anti-Stokes line. So, हमें तीन लाइन दिखाई दे रही हैं रमन स्कैटरिंग में, रेले लाइन, स्टोक्स लाइन एंड एंटी स्टोक लाइन. एंड द डिफरेंस बिटवीन द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन एंड द स्कैटर्ड रेडिएशन इज ऑल्सो नोन एज रमन शिफ्ट. सो रमन शिफ्ट कैन बी कैलकुलेट फॉर स्टोक्स लाइन एंड एंटी स्टोक्स लाइन एज ऑब्जर्व. तो जो भी डिफरेंस होगा हम देख सकते हैं, न्यू नॉट ज्यादा होगा इन केस ऑफ स्टोक्स के लिए, जबकि न्यू नॉट लेस होगा न्यू एस से इन केस ऑफ एंटी स्टोक. तो इनके डिफरेंस से हम निकाल सकते हैं रमन स्कैटरिंग और रमन शिफ्ट. स्टोक्स लाइन और एंटी स्टोक लाइन एक बार देख लेते हैं क्या है. व्हेन द स्कैटरिंग ऑफ रेडिएशन प्रोड्यूस्ड लाइन्स विद लोअर फ्रीक्वेंसी कंपेयर टू दैट ऑफ इंसिडेंट बीम दैट इज नोन एज स्टोक लाइन्स. When the scattering of radiation produces line with the higher frequency compared to the incident beam, that lines are known as anti-Stokes line. Now, Rayleigh lines mein scattering of radiation without any changes in frequency. So, Raman's ne ye quantum theory ke through bataya. Quantum theory ke according, jo radiation hota hai, wo elastic aur inelastic form mein humare substance ke saath interact karta hai. To jab kabhi bhi elastic collisions honge photon ke humare substance ke saath, to jo radiation hoga without any change pass hoga, yani ki Rayleigh lines observe ki jayengi. जबकि जब कभी भी इनइलास्टिक कोलिजन होगा फोटॉन्स का हमारे सब्सटेंस के साथ, तो जो चेंजेस इन फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व किया जाएगा और रमन लाइंस ऑब्जर्व होंगी, यानी कि स्टोक्स लाइन और एंटी स्टोक्स लाइन. अब नाउ व्हाट इज द कंडीशन और वी कैन से व्हाट इज द सिलेक्शन रूल फॉर द रमन स्कैटरिंग. हमारा कंपाउंड कब रमन स्कैटरिंग को शो करेगा? तो कंडीशन इज दैट कि हमारा जो कंपाउंड है वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में इंड्यूस डाइपोल मोमेंट शो करे. इंड्यूस डाइपोल मोमेंट इन द प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑल्सो नोन एज पोलराइजेबिलिटी. सो इन वर्ड वन वर्ड वी कैन से कि हमारा कंपाउंड जब तक पोलराइजेबिलिटी शो नहीं करेगा दैट विल नॉट बी रमन एक्टिव. और इन नट शेल वी कैन ऑल्सो से दैट एटम मस्ट शो आइसोट्रॉपिक पोलराइजेबिलिटी और मॉलिक्यूल मस्ट शो एन आइसोट्रॉपिक पोलराइजेबिलिटी टू बी रमन एक्टिव. सो जितने भी होमो न्यूक्लियस द एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होंगे जैसे कि H2, N2, O2, Cl2, दे विल शो पोलराइजेबिलिटी. That means induced dipole moment in the presence of electric field. While heteronucleus diatomic molecules, which will show permanent dipole moment like HCl, HBr, they will be Raman inactive while they will be IR active. So we can say Raman spectra and IR spectra is complementary to each other.
एक कंपाउंड जो IR एक्टिव है वो रमन इनएक्टिव होगा, वाइल जो रमन एक्टिव है वो IR इनएक्टिव होगा। नाउ रमन शिफ्ट किस पर डिपेंड करेगा? रमन शिफ्ट डिपेंड करेगा नेचर ऑफ मॉलिक्यूल, कंसंट्रेशन ऑफ सब्सटेंस एंड टेम्परेचर इफेक्ट। टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होगा? हमें रूम टेम्परेचर पर स्टोक ट्रांजिशंस की इंटेंसिटी ज्यादा होगी, जबकि हायर टेम्परेचर पर एंटी स्टोक ट्रांजिशंस जो होंगे वो प्रोमिनेंट होंगे। जैसा कि हमें पता है जो स्टोक ट्रांजिशंस होते हैं यानी कि स्टोक लाइन्स ऑब्जर्व होती हैं वो ऑब्जर्व की जाती हैं जबकि ट्रांसमिटेड रेडिएशन है उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो, तो हायर टेम्परेचर पर हमारे मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी जिससे कि जो ट्रांसमिटेड रेडिएशन होगा उसकी फ्रीक्वेंसी भी ज्यादा होगी। तो जब ज्यादा होगी तो ज्यादा का मतलब एंटी स्टोक लाइन, जब न्यू एस की वैल्यू ज्यादा हो न्यू नॉट से तो हमें एंटी स्टोक लाइन मिलेंगी, तो हायर टेम्परेचर पर एंटी स्टोक लाइन की इंटेंसिटी ज्यादा होगी। अब ये तो हमें समझ में आया कि रमन शिफ्ट क्या है, रमन शिफ्ट किस कंपाउंड के थ्रू शो किया जा रहा है, क्या कंडीशंस हैं, बट किस तरीके की एनर्जी में चेंजेस आएंगे? तो इन केस ऑफ रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी देर आर चेंज ऑफ वाइब्रेशनल एंड रोटेशनल एनर्जी चेंजेस। जैसे कि IR स्पेक्ट्रोस्कोपी में भी हमने देखा था जो चेंजेस आ रहे थे वो वाइब्रेशनल रोटेशनल एनर्जी में आ रहे थे, इसी तरीके से रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में भी जो चेंजेस आते हैं एनर्जी में वो वाइब्रेशनल और रोटेशनल एनर्जी के थ्रू ही आते हैं या एनर्जी में ही आते हैं। तो कोई भी जो वाइब्रेटिंग मॉलिक्यूल होगा जब पोलराइजेबिलिटी शो करेगा दैट विल बी रमन एक्टिव। सेकेंड स्पेक्ट्रोस्कोपी जिसके आज हम क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं वो है माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी। माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी इज ऑल्सो नोन एज रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी। जो एनर्जी में चेंजेस आते हैं वो रोटेशनल एनर्जी में चेंजेस आते हैं केवल, इसीलिए इसको रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी कहते हैं। नाउ व्हाट इज माइक्रोवेव रीजन? तो 300 मेगाहर्ट्ज या 300 गीगाहर्ट्ज के रीजन को हम माइक्रोवेव रीजन कहते हैं। कंडीशन फॉर अ कंपाउंड टू बी रोटेशनली एक्टिव, जब तक हमारा कोई भी कंपाउंड गैसियस या परमानेंट डाइपोल मोमेंट नहीं शो करेगा, यानी कि गैसियस फिजिकल स्टेट हो और परमानेंट डाइपोल मोमेंट शो करना चाहिए हमारे कंपाउंड को जब वो रोटेशनली एक्टिव होगा। सॉलिड्स और लिक्विड फिजिकल स्टेट में हमारे जो कंपाउंड होते हैं दे आर नॉट रोटेशनली एक्टिव। व्हाई? द रीजन इज दैट कि जो सॉलिड्स और लिक्विड्स होते हैं उनके रोटेशनल एनर्जी लेवल्स क्वांटाइज्ड नहीं होते हैं, जिसकी वजह से हमें रोटेशनल स्पेक्ट्रा जनरेट नहीं होता है। तो जो कंपाउंड गैसियस स्टेट में होगा परमानेंट डाइपोल मोमेंट शो करेगा दैट विल बी रोटेशनली एक्टिव। जब माइक्रोवेव रेडिएशन हमारे कंपाउंड के साथ इंटरेक्ट करेगा तो दो तरीके के एनर्जी चेंजेस शो कर सकता है। अब वो एनर्जी चेंजेस क्या होंगे? ट्रांसफर ऑफ एनर्जी फ्रॉम द रेडिएशन टू द मॉलिक्यूल हो सकता है, यानी कि माइक्रोवेव रेडिएशन जो इंसिडेंट रेडिएशन है उससे हमारे कंपाउंड में रेडिएशन एब्जॉर्ब हो जाए, जो वो जनरेट करेगा दैट विल जनरेट एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। वेल, सेकेंड टाइप ऑफ एनर्जी चेंज इज दैट ट्रांसफर ऑफ एनर्जी फ्रॉम द मॉलिक्यूल टू द रेडिएशन। In this condition, our compound will generate emission spectra. So, in case of microwave spectroscopy, absorption spectra और emission spectra generate किया जा सकता है। हमारे रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो भी स्टडी हुई वो हुई थ्रू द स्कैटरिंग ऑफ लाइट। IR स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो भी हमने स्टडी की दैट इज ड्यू टू द एब्जॉर्प्शन ऑफ रेडिएशन, व्हाइल इन UV स्पेक्ट्रोस्कोपी द स्टडी इज ऑल्सो ऑन द बेसिस ऑफ एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी। सो अब इससे रिलेटेड कुछ MCQ या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इन रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी स्टडी ऑफ कंपाउंड टेक्स प्लेस ड्यू टू ब्लैंक ऑफ लाइट। तो रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम जो भी स्टडी करते हैं वो हम स्कैटरिंग के कारण करते हैं, जबकि एब्जॉर्प्शन के कारण हम UV और IR में स्टडी करते हैं। सो बी शुड बी इट्स आंसर। सेकेंड क्वेश्चन, When a substance is irradiated with monochromatic light यानी कि ऐसी light जो केवल एक wavelength की हो, the scattered light at right angle of incident light may contains the line of, यानी कि in simple ये पूछ रहा है कि जो monochromatic light है और जो right angle पर incident के scattered हो रही है उसमें किस frequency की light हो सकती है? क्या वो incident frequency की हो सकती है, क्या वो lower frequency की या higher frequency की या any of above? तो हम जानते हैं इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी की होंगी तो वो रेले लाइंस के ऑब्जर्व होंगी, जब लोअर फ्रीक्वेंसी की होंगी तो स्ट्रोक्स होंगी, जब हायर फ्रीक्वेंसी की होंगी तो एंटी स्ट्रोक्स होंगी। तो कोई भी हो सकती है स्कैटर्ड लाइट में, तो एनी ऑफ अबव डी शुड बी इट्स आंसर। मूविंग ऑन थर्ड क्वेश्चन, इन रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी द रेडिएशन लाइज इन द, तो किस रेडिएशन को होता है इसमें? क्या वो माइक्रोवेव रीजन का होता है, क्या वो विजिबल रीजन का होता है, यूवी रीजन और एक्सरे रीजन? तो हम जानते हैं जो रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी है उसमें रेडिएशन जो होता है वो फार विजिबल या नियर इंफ्रारेड रीजन का होता है।
So B should be its answer. Moving on, next question. Raman spectrum is generated due to off radiation. तो किसके कारण होता है? Scattering के कारण by a vibrating molecule. Why infrared spectrum generated due to off radiation by a vibrating molecule. तो Raman spectra जो generate होता है किसी vibrating molecule का वो होता है scattering के कारण, जबकि जो infrared spectrum generate होता है that is due to the absorption of radiation. So scattering and absorption is answer. So B is the answer. Fifth question. In Raman spectroscopy, changes in blank energy takes place. तो किस energy में changes आते हैं Raman spectroscopy में? हम जानते हैं चाहे IR हो चाहे Raman spectroscopy हो, दोनों ही में ही vibrational और rotational energy में changes आते हैं. So D should be its answer. Not, it will not be transitional, it will not be only vibration, it will not be only rotational. So D should be its answer. Moving on, next question. The certain discrete frequencies above and below that of incident beam is known as, तो इसको हम जानते हैं Raman scattering के नाम से. तो जब हमें incident radiation से थोड़ा कम ज्यादा frequency का radiation scattered radiation की form में मिले तो ना तो हम उसे chemical shift कहेंगे, ना हम उसे polarizability कहेंगे, हम उसे Raman scattering बोलेंगे. तो C should be its answer. Seventh question. The lines with lower frequency than incident light in scattered light is known as, तो कंडीशन इज दैट कि जो स्कैटर्ड रेडिएशन है उसकी फ्रीक्वेंसी कम है. तो हम पूरे इस उसमें न्यू नॉट को रिप्रेजेंट करेंगे इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी और न्यू एस को रिप्रेजेंट करेंगे स्कैटर्ड की फ्रीक्वेंसी. तो यहां कहा गया है कि जो न्यू एस है दैट इज लोअर देन इंसिडेंट. तो ये कंडीशन होती है स्टोक्स की. और अगर रिवर्स होता कि हमें न्यू नॉट कम होता और न्यू एस ज्यादा होता तो दैट विल बी द कंडीशन ऑफ एंटी स्टोक्स. So A should be its answer. It will not be anti-Stokes. It will not be Rayleigh. The lines with higher frequency than incident light in scattered light is known as. तो again यहाँ कहा गया है कि जो lines है वो higher frequency की मिल रही है scattered में. तो new S जो है वो higher है new not से. We know that is the condition of anti-Stokes lines. तो देखिए जरा क्या ये A option होगा जिसमें लिखा है Stokes line. एंटी स्टोक्स लाइन तो इसका आंसर होना ही चाहिए. इट विल नॉट बी रेले लाइन, इट विल नॉट बी एनी ऑफ अबव. तो बी शुड बी इट्स आंसर. नाइन्थ क्वेश्चन. द लाइन्स विथ सेम फ्रीक्वेंसी एज इंसिडेंट रेडिएशन इन स्कैटर्ड लाइट इज नोन एज. तो सेम फ्रीक्वेंसी के लाइट मिले हमें यानी कि न्यू नॉट विल इक्वल्स टू न्यू एस. दैट इज द कंडीशन ऑफ रेले लाइन्स जो कि हमें इलास्टिक ट्रांजिशन या इलास्टिक कोलिजन्स के कारण मिलता है. तो सी शुड बी इट्स आंसर. Moving on, next question. The elastic scattering of photons is called as. तो जब कभी भी elastic scattering होगी photons की, और in other words we can say elastic collision होगा photons का, तो जो भी हमें radiation मिलेगा उसमें कोई भी changes नहीं आएंगे, वो without any change deflect होगा. तो हमें Rayleigh scattering observe होगी. So B should be its answer. It will not be atmospheric scattering, it will not be conserved scattering, it will not be Raman scattering. While अगर ये inelastic होगा जैसा कि 11th question में दिया हुआ है the inelastic scattering of photons. तो जब कभी भी inelastic scattering होगी तो जो भी हमारा radiation deflect होगा वो with changes in frequency होगा. और जब कभी भी with changes in frequency होगा then Raman scattering will be observed. So D should be its answer. It will not be atmospheric scattering, Rayleigh भी नहीं होगा, conserved भी नहीं होगा, तो Raman scattering will be its answer. 12th question. Raman shift is known as. Raman shift किसको बोलते हैं? तो जब हमें discrete frequency की difference मिले हमें transmitted जो भी radiation हो रहा है उसकी incident frequency से, तो हम उसको Raman shift बोलते हैं. तो देखिए क्या होगा, क्या ये addition of frequency of incident radiation and frequency of scattered radiation होगा? No. Difference between frequency of incident radiation and frequency of scattered radiations होगा. Yes. तो B इसका आंसर होना चाहिए. None of the above या any of the above इसका आंसर नहीं होगा. Next question. Scattering of light was first observed by. तो Nobel scientist C.V. Raman जी के थ्रू ये ऑब्जर्व किया गया था. तो A should be its answer. Faraday, Madame Curie इसका आंसर नहीं है. Moving on, 14th question. If nu naught is the frequency of incident radiation and nu s is the frequency of transmitted radiation, then for Stokes lines which condition is or are true? तो Stokes के लिए हमें पता है जो nu naught की value होती है that is greater than nu s.
और एंटी स्ट्रोक्स के लिए हमें गेशन ट्रांसमिटेड हो रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी इंसिडेंट से। तो देखिए न्यू नॉट इज न्यू एस, ये किसकी कंडीशन है, ये तो रेले की कंडीशन है। न्यू नॉट इज ग्रेटर देन न्यू एस इज द कंडीशन ऑफ स्ट्रोक्स। वेल सी कंडीशन न्यू नॉट इज लेसर देन न्यू एस इज द कंडीशन ऑफ एंटी स्ट्रोक्स। सो बी शुड बी इट्स आंसर। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ न्यू नॉट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन एंड न्यू एस इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रांसमिटेड रेडिएशन, देन द फॉर एंटी स्ट्रोक लाइन विच कंडीशन इज और आर ट्रू। तो यू नो न्यू एस विल बी ग्रेटर देन न्यू नॉट इन केस ऑफ एंटी स्ट्रोक्स। देख लेते हैं ये ऑप्शन कहाँ है, ये ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सी में, सी ऑप्शन इज करेक्ट फॉर दिस एंटी स्ट्रोक्स लाइन। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ न्यू नॉट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन एंड न्यू एस द फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रांसमिटेड रेडिएशन, देन फॉर रेले लाइन्स विच कंडीशन इज ट्रू। यू नो इट बेटर, न्यू नॉट विल इक्वल्स टू न्यू एस, दिस इज द कंडीशन ऑफ रेले लाइन्स, सो ए ऑप्शन इज करेक्ट। 17th क्वेश्चन, फॉर अ कंपाउंड टू बी रमन एक्टिव इट शुड शो, इसको क्या शो करना चाहिए, क्या इसको डाइपोल मोमेंट शो करना चाहिए। डाइपोल मोमेंट किसकी कंडीशन है, दैट इज द कंडीशन ऑफ आई आर एक्टिव कंपाउंड। पोलराइजेबिलिटी इज द कंडीशन ऑफ रमन एक्टिव कंपाउंड। सी ऑप्शन इज इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट। तो इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट विच इज इंड्यूस्ड इन द प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट को ही हम पोलराइजेबिलिटी के नाम से जानते हैं। सो दो आंसर इसके करेक्ट हैं, बी एंड सी शुड बी इट्स आंसर। इंड्यूस डाइपोल मोमेंट को ही हम पोलराइजेबिलिटी बोलते हैं, सो पोलराइजेबिलिटी इज द कंडीशन फॉर अ कंपाउंड टू बी रमन एक्टिव, सो बी एंड सी शुड बी इट्स आंसर। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉलिक्यूल मस्ट पजस विच शुड चेंज ड्यूरिंग मॉलिकुलर रोटेशन और वाइब्रेशन ऑफ रमन स्पेक्ट्रा। तो आपसे बताया था, स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, जो मॉलिक्यूल होते हैं जब तक वो एन आइसोट्रॉपिक पोलराइजेबिलिटी शो नहीं करेंगे दे विल नॉट बी रमन एक्टिव, while atoms should show isotropic polarizability. So, anisotropic polarizability जब molecule possess करेगा जो कि change होता है during the molecular rotation or vibration of Raman spectra, then it will be Raman active. So, A should be its answer, anisotropic polarizability. 19th question, Raman spectra and IR spectra are blank to each other. तो क्या है वो, क्या वो कॉम्प्लीमेंट्री है या वो इनकम्पेटेबल है, नन ऑफ द अबव या एनी ऑफ द अबव। सो रमन स्पेक्ट्रा एंड आईआर स्पेक्ट्रा आर कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर। अ कंपाउंड विच इज रमन एक्टिव विल बी आईआर इनएक्टिव, व्हाइल अ कंपाउंड विच इज आईआर एक्टिव विल बी रमन इनएक्टिव। सो दे आर कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर, सो ए शुड बी इट्स आंसर। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, एट रूम टेम्परेचर लाइन्स विल बी मोर इंटेंस। तो हम जानते हैं रूम टेम्परेचर पर जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी काइनेटिक एनर्जी सेम सेम ही होगी, कोई बहुत ज़्यादा नहीं होगी। तो जब कोई रेडिएशन हमारे सब्सटेंस पर इंटरेक्ट करेगा तो ट्रांसमिटेड रेडिएशन की जो भी फ्रीक्वेंसी होगी या तो वो नॉर्मल होगी या फिर क्या होगा कि कम फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन हमें मिलेगा। कम फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन हमें मिलेगा, दैट मीन्स स्टोक लाइन्स हमें ऑब्जर्व होंगी, तो ए शुड बी इट्स आंसर। 21st क्वेश्चन, एट हायर टेम्परेचर लाइन्स विल बी प्रोमिनेंट। तो इन दिस केस क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी, रेडिएशन आएगा आपके सब्सटेंस एनर्जी लेकर ट्रांसमिट होगा, तो जो ट्रांसमिटेड रेडिएशन है उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, ज्यादा होगी तो इन दैट केस एंटी स्टोक लाइन्स विल बी मोर इंटेंस, और इनकी इंटेंसिटी इतनी ज्यादा होगी वी कैन से इट विल बी प्रोमिनेंट, सो बी शुड बी इट्स आंसर, एंटी स्टोक्स लाइन्स। 22 क्वेश्चन, N2 मॉलिक्यूल इज रमन एंड IR, तो क्या होगा N2 जो कि एक होमोन्यूक्लियस डायटोमिक मॉलिक्यूल है, होमोन्यूक्लियस डायटोमिक मॉलिक्यूल है तो क्या ये परमानेंट डाइपोल मोमेंट शो करेगा कि पोलराइजेबिलिटी शो करेगा, इट विल शो पोलराइजेबिलिटी। तो जितने भी होमोन्यूक्लियस डायटोमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं दे आर रमन एक्टिव वाइल दे आर IR इनएक्टिव, सो N2 मॉलिक्यूल विल बी रमन एक्टिव वाइल IR इनएक्टिव। सो फर्स्टली एक्टिव देन इनएक्टिव, तो हमें फर्स्ट में इनएक्टिव एक्टिव, सेकंड में हमें दिया हुआ है एक्टिव इनएक्टिव, तो बी आंसर शुड बी करेक्ट, नन ऑफ द अबव एनी ऑफ द अबव इज नॉट इट्स आंसर। इन नेक्स्ट क्वेश्चन, HCl मॉलिक्यूल इज गिवन, HCl मॉलिक्यूल इज रमन एंड IR, तो ये क्या है, रमन के केस में एक्टिव है कि इनएक्टिव है। तो हम जानते हैं जितने भी हेट्रोन्यूक्लियस मॉलिक्यूल होते हैं दे शो परमानेंट डाइपोल मोमेंट, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ परमानेंट डाइपोल मोमेंट देर विल बी IR एक्टिव वाइल रमन इनएक्टिव।
सो एच सी एल जो कि एक हेट्रोन्यूक्लियस डायटोमिक मॉलिक्यूल है, परमानेंट डाइपोल मोमेंट की प्रेजेंस होने की वजह से वो रमन इनएक्टिव होगा जबकि आई आर एक्टिव होगा. तो ए शुड बी इट्स आंसर. बी सी डी आर इनकरेक्ट ऑप्शंस. मूविंग ऑन 24th क्वेश्चन. एक हमें सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग दिखाई हुई है, ओ डबल बॉन्ड सी डबल बॉन्ड ओ. सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग मीन्स दैट टाइप ऑफ कंडीशन. इन दिस टाइप ऑफ कंडीशन देयर विल नॉट एनी चेंज इन डाइपोल मोमेंट. जब इस सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग में कोई चेंज नहीं होगा परमानेंट डाइपोल मोमेंट में, या कोई भी चेंज नहीं हो रहा है डाइपोल मोमेंट में, तो दैट विल बी आई आर इनएक्टिव. वेल इन दिस केस देयर विल बी अ एप्रिशिएबल चेंज इन डाइपोलाइजेबिलिटी, दैट्स व्हाई दैट विल बी रमन एक्टिव. तो जब कभी भी परमानेंट डाइपोल मोमेंट में तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, बट पोलराइजेबिलिटी ये शो कर सकता है, तो पोलराइजेबिलिटी शो कर सकता है, तो दैट विल बी रमन एक्टिव इन केस ऑफ सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग. सो इन दिस केस दिस इज रमन एक्टिव एंड आई आर इनएक्टिव. फर्स्टली एक्टिव देन इनएक्टिव. सो बी शुड बी इट्स आंसर. मूविंग ऑन 25th क्वेश्चन. अब हमें असिमेट्रिक स्ट्रेचिंग प्रोवाइड किया हुआ है एंड वी हैव टू आइडेंटिफाई इट इज रमन एक्टिव और आई आर एक्टिव और विच विल बी इनएक्टिव. देखते हैं. तो जब कभी भी असिमेट्रिक स्ट्रेचिंग होगी देन टाइप ऑफ कंडीशन विल बी देयर. इन दिस टाइप ऑफ कंडीशन देयर विल बी अ एप्रिशिएबल चेंज इन डाइपोल मोमेंट वेल देयर विल नॉट बी एनी चेंज इन पोलराइजेबिलिटी. तो जब डाइपोल मोमेंट में चेंज हो तो होगा आई आर एक्टिव, और जब पोलराइजेबिलिटी में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, पोलराइजेबिलिटी जो ही नहीं हो रही है, दैट विल बी रमन इनएक्टिव. सो इन केस ऑफ असिमेट्रिक स्ट्रेचिंग दैट विल बी रमन इनएक्टिव एंड आई आर एक्टिव. सो फर्स्टली हमसे पूछा हुआ है रमन, तो रमन इनएक्टिव है, आई आर एक्टिव है, तो इसका होना आंसर चाहिए ए. मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन. विच टेक्नोलॉजी इनेबल्स द रूटीन यूज ऑफ रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी. तो FTIR एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के रूटीन यूज को एनहेंस कर देती है. FTIR यानी कि फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी. इन नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ FTIR? तो एज आई डिस्कस इट्स फुल फॉर्म इज फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी. मूविंग ऑन 28th क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू फॉर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. तो यहां से हमारा थोड़ा सा न्यूमेरिकल का कंसेप्ट शुरू हो रहा है रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी के. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के लिए क्या ट्रू नहीं है? एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेव नंबर, इट इज ट्रू. फ्रीक्वेंसी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेव लेंथ, नो. फ्रीक्वेंसी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, इट इज फॉल्स. एनर्जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द वेव लेंथ, यस इट इज ट्रू. नन ऑफ दीज. तो हमें एक फॉल्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है बी ऑप्शन में. फ्रीक्वेंसी जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, जबकि यहां कहा गया है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है. सो बी इज इनकरेक्ट. 29th क्वेश्चन. इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ इज. तो वेवलेंथ के रेसिप्रोकल को हम वेव नंबर की फॉर्म में जानते हैं, और यहां पर हम जितनी फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे ये अपनी रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी में न्यूमेरिकल कैलकुलेट करेंगे, वो सब हम वेव नंबर की फॉर्म में ही कैलकुलेट करते हैं. तो सी शुड बी इट्स आंसर. मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज अ न्यूमेरिकल. अ सैंपल वॉज एक्साइटेड बाय 4358 एंगस्ट्रॉम. 4358 एंगस्ट्रॉम रेडिएशन के थ्रू अगर इसको एक्साइटेड किया गया है तो दैट इज द वेवलेंथ ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन. सो न्यू नॉट इज प्रोवाइडेड. अ रमन लाइन वॉज ऑब्जर्व एट 4447 एंगस्ट्रॉम. तो यानी कि ये स्कैटर्ड रेडिएशन है, तो हमें वेवलेंथ प्रोवाइड की गई है स्कैटर्ड की, जो कि है 4447 एंगस्ट्रॉम. तो सबसे पहले हम इनको वेव नंबर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं. तो हमारे न्यू नॉट विल इक्वल्स टू 1 अपॉन लैम्डा नॉट, और न्यू एस विल इक्वल्स टू 1 अपॉन लैम्डा एस, ये होगा. एंड दे हैव आस्क कैलकुलेट द रमन शिफ्ट इन सेंटीमीटर इनवर्स. तो रमन शिफ्ट क्या होता है? रमन शिफ्ट इज द डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन एंड स्कैटर्ड रेडिएशन. तो हमें न्यू नॉट माइनस न्यू एस, इनमें से जो भी बड़ा है, इन दोनों का डिफरेंस निकालना है. तो फर्स्टली हमें न्यू नॉट और न्यू एस कैलकुलेट करना होगा, और इसकी कैलकुलेशन के लिए दैट विल बी 1 अपॉन 4358 एंगस्ट्रॉम हमें दिया हुआ है सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए. इट विल बी मल्टीप्लाइड बाय 10 की पावर माइनस 8, वेल न्यू एस विल इक्वल्स टू 1 अपॉन 4447 इंटू 10 की पावर माइनस 8. इफ वी कैलकुलेट इट वी विल गेट सेंटीमीटर इनवर्स. तो रमन शिफ्ट क्या होगा? रमन शिफ्ट है डिफरेंस इन दोनों का,
तो हम देख सकते हैं न्यू नॉट की वैल्यू ज्यादा है, न्यू एस की वैल्यू कम है, तो दैट विल बी, इसका जो डिफरेंस निकल कर आएगा वो निकल के आएगा 459 सेंटीमीटर इनवर्स। सो दो रमन शिफ्ट अगर हमसे पूछा गया है तो इसका आंसर है 459 सेंटीमीटर इनवर्स, जो कि हमें ऑप्शन ए में दिखाई दे रहा है। बट एक सेकंड क्वेश्चन और पॉसिबल था, जो ये फर्स्ट रमन लाइन ऑब्जर्व की गई है ये स्टोक्स है कि एंटी स्टोक्स है या रेले है, तो सेम फ्रीक्वेंसी की नहीं है तो ये रेले लाइन तो नहीं है। बट इन दिस केस वी हैव ऑब्जर्व न्यू नॉट इज ग्रेटर देन न्यू एस, सो दैट इज द कंडीशन ऑफ स्टोक्स लाइन, तो ये स्टोक लाइन है। एक और न्यूमेरिकल इससे रिलेटेड देख लेते हैं हमने 31 क्वेश्चन की फॉर्म में। यूजिंग रेडिएशन ऑफ वेवलेंथ दिस द फर्स्ट स्टोक लाइन अपीयर्स एट स्पेसिंग ऑफ 350 सेंटीमीटर इनवर्स फ्रॉम द रेले लाइन, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी ऑफ फर्स्ट एंटी स्टोक्स लाइन। दे हैव प्रोवाइडेड अस लैम्डा 4×10³ एंगल स्ट्रॉन्ग रमन शिफ्ट विच इज 350 सेंटीमीटर इनवर्स। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट कर लेते हैं अपना न्यू नॉट, जो कि होगा 1/λ0 की फॉर्म में, तो दैट विल बी, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए -8 से मल्टीप्लाई किया है, तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे इसका आंसर निकल के आएगा 25,000 सेंटीमीटर इनवर्स। ये वैल्यू है न्यू नॉट की। नाउ व्हाट विल बी द रमन शिफ्ट, दैट विल बी न्यू एस माइनस न्यू नॉट। दे हैव आस्क्ड टू कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी ऑफ फर्स्ट एंटी स्टोक लाइन, तो फॉर एंटी स्टोक लाइन न्यू एस विल बी ग्रेटर देन न्यू नॉट, सो डेल्टा न्यू हमें प्रोवाइडेड है 350, न्यू एस वी हैव टू कैलकुलेट, न्यू नॉट इज 25,000, सो इट्स आंसर विल बी 25,350 सेंटीमीटर इनवर्स, सो ए शुड बी इट्स आंसर। तो ये थे कुछ क्वेश्चन हमारे रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी से रिलेटेड। अब कुछ क्वेश्चन माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी से रिलेटेड देख लेते हैं। 32 क्वेश्चन, रोटेशनल एनर्जी लेवल ट्रांजिशंस अकर, तो रोटेशनल एनर्जी ट्रांजिशंस कहाँ मिलते हैं हमें, दैट इज फाउंड इन माइक्रोवेव रीजन, तो दे आर नॉट प्रेजेंट इन इंफ्रारेड, दे आर नॉट प्रेजेंट इन यूवी, दे आर नॉट प्रेजेंट इन विजिबल, व्हाइल वी गेट दिस इन माइक्रोवेव रीजन, सो बी शुड बी इट्स आंसर। 33 क्वेश्चन, टू शो रोटेशनल स्पेक्ट्रम मॉलिक्यूल शुड पजेस, तो रोटेशनली एक्टिव होने के लिए मॉलिक्यूल को गैसियस स्टेट में प्रेजेंट होना चाहिए और परमानेंट डाइपोल मोमेंट होना चाहिए, जो हमें ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, व्हाइल बी सी डी आर इनकरेक्ट ऑप्शंस। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोवेव फ्रीजन क्या है, इज और आर देख लेते हैं। तो 300 GHz, 300 MHz दोनों ही माइक्रोवेव रीजन कहे जाते हैं, तो सी शुड बी इट्स आंसर, बोथ ऑफ द अबव। रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी इन्वॉल्व्स, ये क्या इन्वॉल्व करती है, इज इट इन्वॉल्व एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, इज इट इन्वॉल्व इमिशन स्पेक्ट्रा, और इज इट इन्वॉल्व बोथ ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव, सो सी शुड बी इट्स आंसर, बोथ ऑफ द अबव। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चंस, विच इज और आर माइक्रोवेव एक्टिव मॉलिक्यूल, तो वो मॉलिक्यूल जो परमानेंट डाइपोल मोमेंट शो करें और गैसियस हो, तो यहाँ हमें गैसियस की तो कोई कंडीशन नहीं दी हुई है, बट वी कैन ऑब्जर्व द मॉलिक्यूल विच शो परमानेंट डाइपोल मोमेंट। सो H2 जो कि एक होमोन्यूक्लियस डायटोमिक मॉलिक्यूल होने के कारण पोलराइजेबिलिटी तो शो कर सकता है बट डाइपोल मोमेंट शो नहीं करेगा, तो दैट विल बी माइक्रोवेव इनएक्टिव। HCl विच विल शो परमानेंट डाइपोल मोमेंट, दैट विल बी माइक्रोवेव एक्टिव, while HF which is also heteronucleus molecule and it will show permanent dipole moment, so it will also be microwave active, so B and C should be its answer. Moving on, 37th question, which molecule is rotationally active, तो देख लेते हैं HCl, तो हमें कोई कंडीशन नहीं दी हुई है, रूम टेम्परेचर अगर हम इसको मान के चलें gaseous नहीं लिखा हुआ है, तो that will be in liquid form। H2O जो कि गैसियस स्टेट में हमें दिया हुआ है, गैसियस स्टेट में हमें दिया हुआ है, तो दैट विल बी माइक्रोवेव एक्टिव, और H2O जो कि परमानेंट डाइपोल मोमेंट भी शो करेगा। O2 की भी कोई हमें फिजिकल स्टेट नहीं दी है, तो B शुड बी इट्स आंसर। सो लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस स्पेक्ट्रोस्कोपी, सॉलिड एंड लिक्विड कंपाउंड्स आर रोटेशनली इनएक्टिव बिकॉज, तो क्या रीजन होता है सॉलिड और लिक्विड्स के रोटेशनली इनएक्टिव होने का, they have only polarizability, interaction of radiation is not possible, rotational energy levels are not quantized, none of the above, so we know in case of solid and liquids rotational energy levels are not quantized, that's why they are rotationally inactive, so C should be its answer। So dear learners, with this question we have finished the spectroscopy topic, in next video we will start our third module, thank you for watching everyone।